है इक्कीस कोर कमांडर लेवल की टॉक्स में चीन बार बार ये कहता है आपका प्रधानमंत्री भी तो कहता है कोई गुस्सा हुआ आप चीन का नाम नहीं ले पाते यथावत स्थिति अप्रैल 2020 की बरकरार नहीं कर पाते और असलियत यह है कि पूरा का पूरा लद्दाख आंदोलन करने के लिए सड़कों पर उतरता है और आज पैदल मार्च दिल्ली के लिए कर रहा है क्या करिएगा लद्दाखियों के लिए भी सड़कें खुदवा दीजिएगा कीले दीजिएगा सीमेंट की चट्टाने लगवा दीजिएगा आंसू गैस के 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 गोले लाठियां बरसाइएगा जो इस देश के किसानों के साथ किया ये लद्दाख की स्थिति है लेकिन आपकी असली विषमता आपका असली विफलता आपकी असली निष्ठुरता आपका असली फेलियर तो असल में मणिपुर पर पर्दे के पीछे ये छोटा सा रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बाद आपसे विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे आज नरेंद्र मोदी की सरकार के सौ दिन पूरे हुए हैं और ये सौ दिन इस देश की अर्थव्यवस्था पर इस देश के युवाओं पर महिलाओं पर इस देश की रेलवे पर इस देश के इंफ्रास्ट्रक्चर पर इस देश देश के पर, के इंस्टीट्यूशंस पर पर भ्रष्टाचार खिलाफ मार पर बहुत भारी पड़े हैं इन दिनों ने ये साबित कर दिया है कि नरेंद्र मोदी के पास किसी भी समस्या का कोई समाधान नहीं है कोई विजन नहीं है और समस्याओं से मुंह मोड़ना रण छोड़ के भाग जाना उनकी पुरानी आदत आज भी बरकरार है सौ दिन में सरकार का हर पल अस्थिरता का अनिर्णायकता का और अपरिपक्वता का प्रतीक है इन सौ दिनों में उस गुब्बारे में बहुत हवा भरने की कोशिश की गई लेकिन लोकसभा चुनाव में इस देश की जनता ने ऐसी कील चुभोई उस गुब्बारे में कि हवा भर नहीं पाई और असलियत यह है कि जो मोदी जी चुनाव प्रचार प्रसार के दौरान अपने पहले सौ दिन के प्लान का जिक्र करते थे उनके सामने विफलताओं का एक पुलिंदा खड़ा है और हमारा सवाल है कि क्या है प्लान प्लान यह है कि आप बैसाखियों पर आ जाकर खड़े हैं आपने यू टर्न की सरकार के नए कीर्तिमान स्थापित किए की हैं रेल ध्वस्त है इंफ्रास्ट्रक्चर ध्वस्त है महिला सुरक्षित है बेरोजगारी नित नया चरम छू रही है यही है आपका रिपोर्ट कार्ड मैं सिलसिलेवार तरीके से और जो एड्विंग पिक्चर होगी वो आपको जिस बिंदु को हम डिस्कस कर रहे हैं उसका प्रतीक होगी पहला रिपोर्ट कार्ड का हिस्सा जो है वो नरेंद्र मोदी की यू टर्न सरकार उसके बारे में चर्चा करेंगे यू टर्न सरकार पिछले सौ दिन से चल रही है और यू टर्न करने को मजबूर इस देश के लोकतंत्र ने किया है इस देश के विपक्ष ने किया है इस देश के लोगों ने किया है अहंकार अब नहीं चलेगा और यूटर्न सरकार को करना पड़ेगा अगर आपका कोई गलत नतीजा देश के लोगों को कुप्रभावित करता है तो वो कानून नहीं बनेगा और आपको लगातार उस पर यू टर्न कराकर ही हम दम लेंगे लैटरल एंट्री जिसमें कि आरक्षण को ताक पर रखा गया और उसके बाद लैटरल एंट्री का प्रबंध किया गया हमने आवाज उठाई लोगों में आक्रोश हुआ लैटरल एंट्री पे यूटर्न हुआ कहते थे ब्रॉडकास्ट बिल लाएंगे जो स्वतंत्र पत्रकार हैं जो कठिन सवाल कुछ पूछते हैं जो आईना दिखाते हैं उनका मुंह बंद करने की उनकी आवाज को दबाने की कोशिश होगी इतना प्रतिकार हुआ उस पर इतना विरोध हुआ कि उस बिल पर भी यू टर्न करना पड़ा फिर बोला वक्फ बोर्ड बिल लाएंगे ये कुछ नहीं था यह सिर्फ पोलराइजेशन का तुष्टिकरण का एक माध्यम था और असलियत यह है कि समूचे विपक्ष ने खड़े होकर इस देश के लोगों ने आपको मजबूर किया आपको उसको जेपीसी भेजना पड़ा यह पहला कानून है जो 2019 के बाद आपने जेपीसी भेजा आपने मिडिल क्लास पर इंडेक्सेशन लादने की कोशिश करी एलटीसी टैक्स लादने की कोशिश करी मिडिल क्लास का आक्रोश देखकर विपक्ष का की पहल देखकर आपको इंडेक्सेशन वापस लेना पड़ा आप बड़ी बड़ी बातें करते थे एनपीएस बहुत अच्छा है ओपीएस खराब है एनपीएस से बड़ा कुछ है ही नहीं और एनपीएस को भी वापस लेकर आपको एक यूपीएस लाना पड़ा तो मैं क्यों ना कहूं कि सौ दिन जो है वो लगातार का प्रतीक है पर इन 100 दिनों में अगर एक संसाधन, एक संसाधन संस्थान की बर्बादी हुई है तो वो है भारतीय रेल और अगर उसका ग्राफिक ऊपर आ जाए तो आपको दिखाई देगा कि सौ दिन में अड़तीस बड़े रेल हादसे हुए हैं और उन अड़तीस बड़े रेल हादसों में इक्कीस मौतें हुई हैं असलियत यह है कि पिछले साल जून में बालासोर में एक बड़ा रेल हादसा हुआ और ऐसा लगता था कि सरकार उससे कुछ सबक सीखेगी सरकार रेल को सुचारू रूप से चलाने का कोई प्रबंध करेगी लेकिन फिर जून में कंचनजंगा ट्रेन का हादसा हुआ और ऐसा कोई दिन नहीं बीतता है जहां पर या तो कोई रेल पटरी से ना उतरी हो या इंजन पटरी से ना उतरा हो या रेल हादसा ना हुआ हो और असलियत यह है कि इक्कीस मौतों के बाद कवच अभी भी दो किलोमीटर पर लग रहा है सालाना और इस देश के रेल मंत्री जो रेल मंत्री बनने में ज्यादा मशगूल हैं, वो बेशर्मी से खड़े होकर कहते हैं ये छोटी छोटी घटनाएं हैं रेल का पटरी से उधर जाना रेल हाथ से होना एक नहीं दो नहीं अड़तीस रेल हाथ से होना और अगर मैं 2023-24 के साल की बात करूं तो 313 हाथ से ऐसे हुए मौतें हुई पिछले सौ दिन में अड़तीस रेल हाथ से इस देश के रेल मंत्री के लिए छोटी छोटी बातें हैं बड़ी बड़ी लफाजी की जाएगी रेल को हम यह बना देंगे वो बना देंगे लेकिन असलियत यह है कि एक दिन नहीं बीतता है जब रेल पटरी से ना उतरी हो 21 लोग जिन्होंने अपनी जान गवाई वो किसी के पिता थे किसी के पुत्र थे किसी की मां थी किसी की बेटी थी किसी की बहन थी समझाइएगा उनको जाकर कि ये छोटी छोटी बातें हैं उसके बाद इस देश ने इससे पहले तो यह कभी देखा ही नहीं था और हमने ऐसे ऐसे वाक्य देखे इंफ्रास्ट्रक्चर के कोलाब्स के नरेंद्र मोदी जी ने जिन एयरपोर्ट का उद्घाटन चुनाव के जस्ट पहले किया जबलपुर राजकोट दिल्ली वो एक बारिश नहीं झेल पाए ताश के पत्तों की तरह वो गिर रहे थे इस देश का संसद टपक रहा था नया संसद जो बना है और बाल्टी में पानी भरा जा रहा था असलियत यह है कि अटल अटल सेतु अट्ठारह हजार करोड़ की लागत पे बना उसमें दरारें आ गईं। असलियत यह भी है कि सुदर्शन सेतु जिसका इनोग्रेशन मोदी जी ने किया उसमें दरारे आ गई और सबसे घटिया हरकत तो तब हुई जब छत्रपति शिवाजी महाराज जिनकी मूर्ति का अनावरण दिसंबर 2023 में किया वो आठ महीने भी नहीं चल पाई और वो मूर्ति टूटकर गिरी नहीं इस देश की अस्मिता इस देश के गौरव शिवाजी का जो अपमान नरेंद्र मोदी और उनके साथियों ने अपने भ्रष्टाचार से किया वो ना महाराष्ट्र भूलेगा ना यह देश भूलेगा ताश की पत्तियों की तरह एक के बाद एक संसाधन टूट रहे थे कितनी ही सड़कें कितने ही पुल टूट टूट कर गिर गए और यह अनेक्शन के साथ हम आपको दे रहे हैं इसमें सारे हादसे क्रमवार तरीके से डेट वाइज तरीके से लिखे गए और तो और आस्था का प्रतीक श्री राम का मंदिर जो अयोध्या में बना उसके भी गर्भगृह में पानी टपक रहा था कौन है यह भ्रष्टाचारी जिनसे आपने यह इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए कौन जवाबदेही तय करेगा चाहे वो नया संसद हो चाहे वो शिवाजी की मूर्ति हो चाहे वो सेतु हो चाहे पुल हो चाहे सड़कें हो चाहे श्री राम का मंदिर हो ताश के पत्तों की तरह एक एक के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर लगातार टूट टूट के गिर रहा था मैं चौथी बात करना चाहती हूं और यह मेरे लिए बहुत व्यक्तिगत विषय है और वह है आतंकी हमले जम्मू कश्मीर में चुनाव है जम्मू कश्मीर में प्रधानमंत्री जाते हैं बड़ी बड़ी डींगे हाकते हैं जम्मू कश्मीर में जाकर प्रधानमंत्री बड़ी बड़ी बातें करते हैं लेकिन असलियत यह है कि जिस डोडा में खड़े होकर नरेंद्र मोदी भाषण दे रहे थे 48 घंटे पहले उसी जम्मू कश्मीर के उसी जम्मू के पिछले सौ दिनों में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, आतंकी हमले जिसमें हमारे इक्कीस शहीद हुए हैं सैनिक करीब करीब तीस सैनिक इसमें घायल हुए हैं पंद्रह नागरिकों की मौत हुई है और सैतालीस से ज्यादा नागरिक घायल हुए हैं और दिक्कत तलब बात यह है कि अब जो आतंकी हमले हो रहे हैं वो कश्मीर से ज्यादा जम्मू में हो रहे हैं आप तो शांति बहाली की बात करते थे लेकिन असलियत यह है कि आप कश्मीर में न श्रीनगर में ना अनंतनाग राजौरी में न बारामूला में चुनाव लड़ने लायक थे आप तो शांति की बात करते थे लेकिन असलियत यह है कि इक्कीस आतंकी हमले हुए छब्बीस आतंकी हमले हुए हमारे इक्कीस सैनिक शहीद हुए लेकिन आपके मुंह से श्रद्धांजलि का और संवेदना का एक शब्द नहीं निकला और यह मैं दावे से कहती हूं नरेंद्र मोदी जो ट्वीट करने से बाज नहीं आते हैं ढूंढ ढूंढ के एटलस पर देश ढूंढते हैं कहां जाऊं अब मैं किसको बर्थडे ग्रीटिंग दू आतंकी हमले और यह मैं सौ दिन की बात कर रही हूं दो से आतंकी हमलों की सिलसिले बारेक्शन में हम शेयर करेंगे देखिएगा एक श्रद्धांजलि का शब्द एक संवेदना का शब्द नरेंद्र मोदी जी के मुंह से निकलता नहीं है ये हमले डोडा में हो रहे हैं रायसी में बस अटैक पर बस पर हमला हुआ पुंछ में हमले हो रहे हैं किश्तवाड़ पे हो रहे हैं तमाम ऐसे हमले हैं जो लगातार होते जा रहे हैं और नरेंद्र मोदी के मुंह से न श्रद्धांजलि का न संवेदना का एक शब्द निकलता है और आज सवाल यह है कि कानून व्यवस्था डायरेक्ट एल के अंतर्गत आपके अंडर है क्या कानून व्यवस्था है छब्बीस आतंकी हमलों का जिम्मेदार कौन है किसकी जवाबदेही सेट हो जो 21 हमारे जाबाज शहीद हो गए उनके परिवारों की आंख में आंख डालकर आप एक शब्द बोल सकते हैं यह है आपका सौ दिन का रिपोर्ट कार्ड 26 आतंकी हमले उसके बाद हम बात करेंगे महिला सुरक्षा की इस देश की आधी आबादी ने बड़े विश्वास से आपको 2014 में चुना था लेकिन इस देश की आधी आबादी के साथ जो आपने आपकी सरकारों ने आपके गुर्गो ने किया वो अक्षम अक्षम्य अपराध है हर व्यक्ति को क्रोध आना चाहिए हर व्यक्ति को आक्रोश आना चाहिए लेकिन 100 दिनों में 104 अपराध महिलाओं के खिलाफ जघन्य अपराध हुए हैं एक सौ सत्तावन पीड़िताएं हैं इसमें आपके शासित राज्यों में मुख्यमंत्री जिस शहर में है उस शहर के चौराहे पर सार्वजनिक रूप से बलात्कार होता है लेकिन आप एक शब्द नहीं बोलते आप बंगाल पर बोलते हैं बोलना चाहिए लेकिन आप बदलापुर पर नहीं बोलते आप बिहार पर नहीं बोलते आप उत्तराखंड पर नहीं बोलते आप उत्तर प्रदेश के फरुखाबाद पर नहीं बोलते लेकिन आप कैसे बोलिएगा क्योंकि आप तो वही है ना जो देश की बेटियों का यौन शोषण करने वालों के साथ लगातार खड़े रहे और जब वो यौन शोषण करने वाला चार्ज चार्जशीटेड आरोपी आज भी हमारी बेटी को बदनाम करता है उसका चरित्र हनन करता है तो आपके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता आपके अंदर हिम्मत नहीं है कि उसको अपनी पार्टी से निकाल बाहर करिए आपके सौ दिनों में न अनपढ़ मजदूर खेत में सुरक्षित है एक महिला न स्कूल में नाबालिक बच्चियां सुरक्षित है न काम काज करने वाली महिलाएं सुरक्षित है ना मेले से आने वाली औरतें सुरक्षित है तो सुरक्षित कौन है इन एक सौ सत्तावन पीड़िताओं को आप क्या कहेंगे सौ दिनों का फलसफा महिलाओं का यह है आपका जो झुंझुना है ना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसकी असलियत यह है कि आप बेटी को बचाने बेटी को पढ़ाने के बजाय हर बार संरक्षण आरोपियों को देते हैं आपके नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र काशी में जघन्य गैंगरेप का मामला सामने आता है बीजेपी की आईटी सेल के लड़के उसमें पाए जाते हैं उनको बेल मिलती है तो उनका आजादी के मतवालों की तरह स्वागत होता है केक काटा जाता है मलाई पहनाई जाती है यह है आपका सौ दिन का फलसफा महिला सुरक्षा को लेकर इसके बाद बात करनी पड़ेगी युवाओं की क्योंकि युवाओं के बारे में बात किए बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता इस देश की पैंसठ प्रतिशत आबादी पैंतीस वर्ष से कम आयु की है और यह है आपकी उनके लिए प्लान यह है आपके उनके लिए संयोजना इन सौ दिनों में लगातार पेपर लीक हुए हैं इन सौ दिनों में इम्तिहान कैंसिल हुए हैं इन सौ दिनों में आपकी विफलताओं का पुलिंदा यह है कि स्टूडेंट्स रोते रहे मां बाप पेट काट करके बच्चों को पढ़ाते हैं बच्चे गाजर मूली की तरह बसों ट्रेनों में भरकर जाते हैं इम्तहान देते हैं और पता चलता है पेपर लीक हो गया नीट की परीक्षा का पेपर लीक हुआ नीट में धांधली के के धोखाधड़ी कई मामले सामने आए आपने नीट पीजी का एग्जाम कैंसिल किया आपने यूजीसी नेट का पेपर लीक हुआ कैंसल करना पड़ा ज्वाइंट सी एस आई आर यूजीसी नेट का इम्तहान कैंसिल हुआ एनसी का पेपर लीक हुआ लगातार पेपर लीक हो रहे हैं और यह मैं सिर्फ सौ दिनों की बात कर रही हूं क्योंकि दस साल के फलसफा में तो सीबीएसई का इम्तहान भी लीक हो गया दस साल का फलसफा तो यह है कि आपके लोग

शिक्षा की हमारे अंतर्गत आपकी प्रणाली और आपका फलसफा यह है कि नीट जैसा इम्तहान भी लीक होता है आपको एक के बाद एक पेपर कैंसिल करने पड़ते हैं आपका रिपोर्ट कार्ड है इसके बाद जरूर बात करनी पड़ेगी खस्ता हाल अर्थव्यवस्था की यह अर्थव्यवस्था का फलसफा है रुपया आपको मिला था साठ पर अट्ठावन पर असल में दो में आपने उसको चौरासी पे पहुंचा दिया पिछले सौ दिनों में आपने हजारों लाख करोड़ फूके किसी तरह से रुपए को बचाने के लिए लेकिन फिर भी रुपया आज चौरासी प्रति डॉलर के आसपास है बयासी पर था सौ दिन पहले यह असलियत है असलियत यह है कि फॉरन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जिसका बहुत ढोल पीटते थे वो लगातार गिर रहा है ना सिर्फ डोमेस्टिक बल्कि फॉरेन इन्वेस्टर्स को आपकी पॉलिसी पर कोई विश्वास नहीं है बेरोजगारी लगातार नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है यह देश की अर्थव्यवस्था का हाल है और महंगाई की मार सह बिना तो बात कैसे होगी महंगाई डायन खाए जाते है बड़ा गाना था उस गाने में एक लाइन और ऐड करिए सखी सैया तो नई है ये महंगाई का फलसा है महंगाई का यह हाल है कि चुनाव होते ही टोल टैक्स आपने परसेंट बढ़ाया दूध के दाम आपने तुरंत बढ़ाए सीएनजी का दाम बढ़ाया आटा का दाम बढ़ाया दाल का दाम बढ़ाया आपने कमर्शियल गैस का सिलेंडर करीब करीब पचास रुपए दो दो बार करके महंगा किया आपने मिडिल क्लास पर एलटीसीजी इंडेक्सेशन जैसी बार करी यह आपका असलियत है महंगाई की मार है जो देखना चाहे वो जरूर देखे ऐसा कोई चीज नहीं है जिसको आपने सस्ता किया है पिछले दस सालों में सौ दिनों में आपने आटा दही दाल दूध कमर्शल एलपीजी सीएनजी, टोल टैक्स सबके दाम बढ़ाए हैं और फिर बात तो करनी पड़ेगी आपके सबसे परम प्रिय दिल के टुकड़े अडानी की सेबी और अडानी ये दो चीजें हैं जिस पर आप मुंह नहीं खोल सकते हैं देश की मार्केट रेगुलेटर पे गंभीर आक्षेप लगे हैं इस मंच से पर्दाफाश किया गया है उनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का। कैसे उनके चयन में अनियमितताएं बरती गई कैसे उन्होंने अपने पद का अपने प्रभाव का दुरुपयोग किया लेकिन आप आज भी उनको अपने पद पर इसलिए बरकरार रखते हैं क्योंकि आपकी भ्रष्टाचार की, भ्रष्टा की परतें लगातार खुलती जाएंगी अगर आप उनको हटा देंगे लेकिन हटाना तो आपको पड़ेगा सेबी चीफ को अडानी के ऊपर चाहे वो स्विट्जरलैंड हो या वो कीनिया हो गंभीर आरोप लग रहे हैं लेकिन आप उनके हवाई जहाज में उनको गले लगाए हर जगह घूमेंगे आपकी विदेशी दौरे अडानी को धंधा अडानी को कारोबार दिलाई दिलाने के लिए किए जाते हैं यह असलियत है आपकी यह सभी और अडानी का वो महा घोटाला है जिस पर आप मुंह नहीं खोल पाते हैं और उसके बाद मैं बात करूंगी लद्दाख की आपके वहां के सांसद ने आपके वहां के काउंसलर्स ने जब तक आपके सांसद थे अब नहीं है उन्होंने लगातार लद्दाख के मुद्दे को उठाया लद्दाख के लोग आक्रोशित हैं सड़कों पर है चरवाहों ने कहा जहां तक हम पहले जा पाते थे नहीं जा पाते चीन अतिक्रमण करके बैठा है इक्कीस कोर कमांडर लेवल की टॉक्स में चीन बार बार यह कहता है आपका प्रधानमंत्री भी तो कहता है कोई घुसा हुआ नहीं आप चीन का नाम नहीं ले पाते यथावत स्थिति अप्रैल दो की बरकरार नहीं कर पाते और असलियत यह है कि पूरा का पूरा लद्दाख आंदोलन करने के लिए सड़कों पर उतरता है और आज पैदल मार्च दिल्ली के लिए कर रहा है क्या करिएगा लद्दाखियों के लिए भी सड़कें खुदवा दीजिएगा किले दीजिएगा सीमेंट की चट्टाने लगवा दीजिएगा आंसू गैस के गोले छोड़िएगा लाठिया बरसाइएगा जो इस देश के किसानों के साथ किया यह लद्दाख की स्थिति है लेकिन आपकी असली विषमता आपका असली विफलता आपकी असली निष्ठुरता आपका असली फेलियर तो असल में मणिपुर पर है पर्दे के पीछे छिपकर जब नरेंद्र मोदी मणिपुर पर चुप रहते हैं तो आपकी सारी असलियत और सारी कलई खुल जाती है सोलह महीने से इस देश का एक राज्य जल रहा है वहां पर फिर से हिंसा भड़की और इस बार रॉकेट से ड्रोन से आरपीजी से हमले हो रहे हैं पिछले दो हफ्तों में बारह से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं सुरक्षा बलों पर हमला हुआ उनसे हथियार छीनने की कोशिश हुई इंटरनेट लगा हुआ इंटरनेट बैन लगा हुआ है कर्फ्यू लगा हुआ है लेकिन आपके अंदर ना तो इतना आत्मिक साहस है ना बल है ना हौसला है ना हिम्मत है और ना नियत है कि आप मणिपुर जा सके यह आपका सौ दिन का फलसफा है लेकिन कभी कभी सोचती हूं जब सोलह महीने से नहीं गए अब आप क्या मणिपुर जाइएगा आपने मणिपुर को उसके हालात पर मणिपुर को जलने के लिए छोड़ दिया है तो मैं सिर्फ इतना कहूंगी कि लोकसभा में बड़ी बड़ी बातें करने वाले चुनाव के दौरान अपना सौ दिन का एजेंडा पे चर्चा करने वाले बड़ी बड़ी जो बातें करते हैं असलियत यह है कि आपकी सारी लफाजी एक जुमला था असलियत यह है कि आपके पास ना कोई एजेंडा है ना कोई प्लान है ना कोई समाधान है समस्याओं का आप लगातार कुर्सी से चिपकने की लालसा में लिप्त हैं आप बैसाखियों पर निर्भर हैं आप ए वन और ए टू की तिजोरिया भरने के लिए हर तिक्रम करने को लालायित है और ऐसे में आप हर एजेंसी का दुरुपयोग करिएगा आपसे कुछ सवाल है सौ दिन आपके पूरे हुए हैं सौ दिन की विफलताओं पर आपसे कुछ सवाल है क्या आपके पास पांच साल का कोई विजन है आप पड़ोसी देशों से रिश्ते सुधारने के लिए क्या कर रहे हैं आज असलियत यह है कि हम अपने पूरे नेबरहुड में आइसोलेटेड हैं। यह आपकी फॉरेन पॉलिसी की फेलियर है अर्थव्यवस्था इनकम इन बेरोजगारी महंगाई महिला सुरक्षा को लेकर आपके पास कोई योजना है भ्रष्टाचार का झुंझना आप खूब बजाते हैं जिनको भ्रष्टाचारी बुलाते हैं उनको बीजेपी में शामिल कराते हैं सेबी और अडानी पर कब बोलिएगा एजेंसियों के दुरुपयोग पर सुप्रीम कोर्ट आपको लगातार लतार लगाता है लेकिन कब तक आप इन एजेंसियों को अपना फ्रंटल बनाए रखिएगा और राजनीतिक प्रतिशोध के लिए इस्तेमाल करिएगा असलियत यह है मोदी जी की अब आपके पास कुछ बचा नहीं है आरएसएस से आपके कटु रिश्तों का सच सबके सामने है बीजेपी में सिर्फ फुटौल और खींचतान सबके सामने है सरकार दिशाहीन है आपकी झूठी बाबाही कुछ चरण चुंबक जरूर कर देते होंगे और आप उसमें खुश हो जाते होंगे लेकिन इस देश की जमीनी हकीकत से अगर आपके सौ दिन को देखा जाए तो आप बहुत दूर हो चुके हैं आई विल वेरी ब्रीफली